सांड जन नाक में भर के ले आया, पता ना टाइम भर के ले आया आराम। कुछ या कनपट्टी पे सारी पे। सो हेलो गाइस भाई, कैसे आप सब लोग? होपफुली सब बढ़िया होगा, अपना पूरा ध्यान रख रहे हो। सो गाइस भाई, वेलकम है हमारी नई वीडियो में। भाई आज की वीडियो लाए हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग, जो की होने वाली है, मतलब सबके ऊपर, सारी टीम, सब मम्मी पम्मी सबके ऊपर प्रैंक होने वाला है। वो क्या होने वाला है वो आप वीडियो में आगे देखने को मिलेगा। अभी नहीं बताऊंगा, बता दूंगा तो मज़ा ख़राब हो जाएगा। आप अभी से स्टार्ट करते हैं वीडियो। और चलो सबसे पहले मम्मी का नंबर है, क्योंकि अभी मम्मी है ही, और तो टीम में कोई है ना, कोई स्कूल गया, कोई कहीं गया, और वैसे मौसम बढ़िया हो रहा है। तो मिलते हैं, अभी पहले मम्मी के पास जाता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मम्मी यार वो बना दो चाय, जुकाम सा होगा। जुकाम ना होगा और क्या होगा जब सारे दिन ठंडा पीवे। अरे यार जुकाम से बस ठीक है। जुकाम हो रहा। अच्छी उठे सांड मेरे मुंह पे छींक दिया जा। कहता मैं क्या करूं जब जुकाम हो रहा। तो तने मैं ही मिली ऊपर मेरे मुंह पर छींकने के ना। सांड दे सारा मुंह। ये जुकाम हो रहा, बना दो चाय। जुकाम हो रहा। आ मत छींक दिए। बना दो यार चाय मम्मी। चाय बना दो। पलन चला जा। ना बुरा छींका सारे का। हमारे मोहल्ले की माँ जी आ रही है, उनके ऊपर करूँगा प्रैंक। तो रही है घूमती फिरती, इधर कोई आ रही है। यहाँ पे जाने दो। जुकाम ज़्यादा हो रहा है। कहाँ जा रही हो घूमने? विदेश, बांग्लादेश, अमेरिका। ना वीडियो बननी है, पहले हाई कर दो सर। हैं? वीडियो बननी है, हाई कर दो। भैया अभी ना, क्यों अभी लेकिन धोती भी ऐसी तो है। क्या होगा? हाय अन्नन हाय, ऐसे मत करे। जुकाम हो रहा है मेरे यार, क्या कहूँ तो जुकाम से हो। बताते चले। अच्छा वीडियो बना रहा तू मेरी? अरे मारेगी घूमने, चश्मा भी ना लग रहे मेरे। कुछ अच्छी अच्छी म्यूजिक। तोबा तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। जुकाम हो रहा है। अच्छी मैं छी कांच करती जब तैर कर के आए हो जी। कैसा लगा मेरा मजाक? मारेगी और वह मत पहुंचा दीजिए। गाइस भाई, अब वंश की बारी, वंश के पास जा रहा हूँ। वंश बुला लो अब। वंश, ओ वंश, वंश। कहाँ है? सो रहा? कैसे? अभी स्कूल से आया? स्कूल से आया, मम्मी के सोल लगा। मेरे जुकाम से हो रहा, मेरे भी ठंडी से लगी है। अरे वहाँ चला गया, वीडियो बनानी है यार, वीडियो आ गया माइक में। अरे वीडियो बनानी है, वहाँ में बाउंड्री बनानी, उसके ऊपर बनानी वीडियो। सही है ना? ये पीछे क्या हो रहा है? अच्छी यार क्या कर रहे हैं? मैं मीट भाई, किसान, मोहल्ला गैंग और टीम भगवाना। कई दिन में आया आज हमारी टीम में। बताओ कैसे हो भैया? बढ़िया। अरे तेरा भैया कहाँ जा रहा है? हाँ यार अभी अच्छी। अरे यार प्रिंस भैया क्या कर दिया? अरे सॉरी जुकाम हो रहा है यार मेरा। अरे तो यार मुंह पे छींकना जरूरी है, अरे पूरा नहीं। मुंह शांत दिया यार। धो क्या हूँ यार जरा। अरे धोनी, अरे प्रसाद है मेरा। मैंने यहाँ दीदी प्रेस ही करती रहो हरदम। और क्या करें भैया, काम करना पड़ेगा। अभी खाना बना के आई है, प्रेस देख लो। अच्छा हमारी बहन भी करे इतना काम। कहाँ है विक्सन? दो रखी है। उसमें कट रहा है। यार जुकाम से हो रहा है। वो है भाई, जब 4 दिन कोल्ड ड्रिंक पी है। वो काहे नहीं ला?
वो उसमें ही रखा है अलमारी में। ए राक्षस चला जाए हाँ तू दुष्ट पूरी थूतड़ी का जुकाम हो रहा है। हाँ हो रहा तेरे फूक फेंक दिया सुअर ने। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। मैंने अपनी हंसी कंट्रोल पहली वेयर कर दी। कितना हो रहा दांत में, कितना हो रहा, कितना हो रहा। अभी ऐसे कंट्रोल लेना आता। ये है भैया, तू कहा कर दिया तेरे सारे सब्जी में तो दिन कहा कर रहा पता ना। ए मेरे मुंह पे तू छींक दिया, अब पानी दिन कहा सुझाया जब नाक में सुई है जब। ए भैया के भतीजे तेरे वो है प्रिंस और मेरे ऊपर आके छी क्या है। असली है ये लोंडा। जब मुंह में भर के ले आया, जब नाक में भर के ले आया, पता ना टाइम भर के ले आया आराम ज्यादा। या के उदाई पानी का छुड़ाया जो मेरे ऊपर पकेड़ दिया। यार वो जुकाम सा हो रहा है। तो भैया जुकाम हो रहा तो रास्ता में करे आता मम्मी जी के ऊपर करा है। मम्मी जी के ऊपर ही छीका। जुकाम सा हो रहा है, एकदम आ गई थी। ऐसे बच्ची की अब पीछे है मुंह पे या कनपट्टी पे साड़ी पे। सो हाय गाइस भाई, कैसे लगे आपको हमारी वीडियो, प्लीज़ भाई कमेंट में बताना। और कमेंट में ये भी बताना कौन सा पार्ट आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। मुझे होपफुली यही ज़्यादा पता है कि सबसे ज़्यादा मम्मी जी का अच्छा लगा होगा आपको। मम्मी जी ने सबसे तगड़ा रिएक्शन दिया। तो भाई अब करते इस वीडियो के एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इतना बड़ा ध्यान रखो। ओके भाई, टाटा बाय बाय, सी यू। और प्लीज़ चैनल पर नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब करना और लाइक करना और शेयर भी कर दिया करो अपने यार दोस्तों को। अच्छे लगे तो, ना अच्छे लगे तो भाई बता दिया करो कैसे अच्छी लगेगी, ऐसे बनाऊँगा। तो अब करते हैं एंड वीडियो को। ओके भाई, टाटा, सी यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय।